टाडा यो व्हाट्सअप हेलो यूट्यूब। और आ गए हैं हम फिर से आप सबके लिए लेके एक नई अनबॉक्सिंग। अभी दोबारा से एक नया परफ्यूम है, तो बहुत पुराना फॉग सेंट यूज़ भी मैं 2-3 बार कर चुका हूँ, बट अभी नया पैकेट इसका आया था, तो आप सबके लिए अनबॉक्सिंग के लिए मैंने सोचा एक वीडियो बना ली जाए। ये रही हमारी तलवार, और चलिए हमारा अनबॉक्सिंग सेशन स्टार्ट होता है। यो ओके, रैपिंग तो नॉर्मल है, कोई एक्स्ट्रा पाउच बाहर का नहीं इसमें मिला, सिर्फ ये पन्नी थी। और आप सबको मैंने इसलिए भी बताया था, इसको इधर उधर मत देखना, गो फॉर स्वच्छ भारत। यो ओके, दिस इज द बॉक्स। फॉग सेंट है, डिओड्रेंट या नॉर्मल डिओ नहीं है। उसके बाद यूडी परफ्यूम, फुल कंटेंट 90 ml। ओके, मिला पूरा 500 का है, मैन्युफैक्चर्ड 2017। तो चलिए इसको ओपन करके देखते हैं हाउ इज द क्वालिटी, क्योंकि ये वाला इस टाइम आई एम बाइंग इट फॉर द फर्स्ट टाइम। इससे पहले मैंने ग्रीन और वो रेड वाला यूज़ करा हुआ है। ओके, वो सही में इज इट गोल्डन? बूम, नो वे। फिर से वही बॉक्स, उसके बाद एक और बॉक्स। वैसे ऊपर से तो ये सिरप होता है ना, कफ सिरप, सही में क्या ग्लॉस है। और हियर इज द बॉटल, फॉग सेंट। बॉटल हैवी वेट है, ये भी आई थिंक इट्स ग्लास, हाँ इट्स ग्लास। नीचे लेवल भी है, Fogg scent, MRP included of all taxes. Okay, और details see inside, open from here। देखते हैं। Okay, it's a manual, पूरा manual ही इसके नीचे लगा हुआ है। Seriously? Okay। Oh। मैन्युफैक्चर्ड इन इंडिया। ओह, अभी से फ्रेग्रेंस तो भी आ रही है पहले ही। यूज़ बिफोर 36 मंथ्स फ्रॉम मैन्युफैक्चरिंग। ओके, 36 मंथ से पहले यूज़ कर लेना, लेकिन इसको तो आई थिंक ज़्यादा ना हो गए क्योंकि 2017 है। चलिए खैर, जो भी है, बस ये है पैक। मेन आते हैं अपने प्रोडक्ट पर। ठीक है, ओके है, टाटा। फॉग सेंट impresso। ओके, फर्स्ट स्प्रे में नहीं हुआ ये स्प्रे, सेकंड में, थर्ड में ओके। फाइनली देखते हैं कैसी लगती है इसकी फ्रेग्रेंस। इट्स नाइस। जैसे आपने अगर कभी यूज़ करो, आफ्टर शेव आप करते हो, आफ्टर शेव जैसे ओल्ड स्पाइस और एक दो और ब्रांड्स हैं, वैसी सेम फ्रेग्रेंस है। बहुत फ्रेश है, नाइस। बॉटल बढ़िया है, रॉयल लग रही है। तो चलिए अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और signing off, see you, tada, bye bye, boom।